ब्याज कितना तरह से पता कर हैं वो असी देखा ठीक है देखो पहला सम साढ़े को दिता हुआ है अठ सौ रुपए के परसेंट सालाना सुधार ब्याज दर से कि समय का सुधार ब्याज दो सौ हो जाएगा बेटा ये सब सबको तो पहला नोट करो सूँ दिता कि अठ 800 रुपया मूलधन ठीक है 6 परसेंट की दिखती हुई सब तो दस

समा के तरीके साड़ी को एसी पता करना साड़ी को है पी प्राइस मतलब मूल्यता ठीक आर रे समा सॉलिडर और टी टाइम बेटा जी ये दो तो चीजा सामने दिखाई हुई हैं यहाँ तीसरी चीज़ ऐसी पता करनी है समा समा पता

ਚਲੋ ਅਸੀਂ ਖੰਪੋਰ ਕਰਾਂਗੇ 500 ਰੁਪਏ ਦੀ 5% ਦਾ ਸਾਲਾਨਾ ਦਰ ਨਾਲ 5 ਸਾਲ ਦਾ ਵਿਆਜ ਕਿ ਹੋਏਗਾ ਨੋਟ ਕੋਲ ਵਿੱਚ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਦਿੱਤਾ ਹੋਇਆ ਆ 500 ਰੁਪਏ ਪ੍ਰਾਈਸ 5% ਦਰ 5 ਸਾਲ ਸਮਾਂ ਤੇ ਵਿਆਜ ਅਸੀਂ ਕੀ ਕਰਨਾ ਪਤਾ ਕਰ

अच्छा मशीन उगी था जी और देखा गया ये समझाना समझाके बेटा आज मैं एक सम चलो सिर्फ और देखते हैं यार तीन सौ पैसे के ब्याज दी करनार पांच साल तक ब्याज एक सौ बीस पे हो जाएगा जो भी ऐसी सामने सॉल्व करना हमेशा इक्वल कर माइंस चीज ज़रूर रखनी है पहला जो भी ऐसी कठना उठा पट ऐसी हाइलाइट करना ब्याज सुधरना है ब्याज की छोटी दिता ब्याज की दर ना पाँच किस ब्याज की दर में ये नहीं को दर नहीं दिखती हुई टाइम दिता हुआ फिर असं फार्मूला लगावे हम अभी दर का फार्मूला क्या लगा क्यों दर का लगा पता कर ठीक है हम दर का फार्मूला की होंगे ब्याज गुणा सौ बटा तन गुणा समान। तो क्लिष्ट भी लिखा है जैसे हो। I into 100, P into time। ये कौन-कौनसी ये देख जो value put करते हैं ना value वाले, सही क्या? कितना साड़ी का interest था? 100 बीस, 100 पार्व, ये दे रखी है। उतना साड़ी को कितना इतना बेटा जी केल्स और दिया। कितना और टाइम कितना देता है पाँच साल जीरो ना जीरो कटिंग कर देती थी ठीक एक तीन तीन चार तीन बार एक पंजा पंजा अठ पंजा चार साढ़े को, आग, आग को ये आंसर आ गया आठ आठ परसेंट साढ़े को निकली निकल आई है दार निकल आई समझ आया बेटा जी चलो नेक्स्ट एक समस्या बोल करते हैं कि राशि का पांच परसेंट का

इंटू ढाई पचहत्तर रुपये साढ़े को सौ

ਠੀਕ ਹੈ ਸਾਡੇ ਕੋਈ ਨਿਕਲਿਆ ਆ ਮੂਲ ਤਾਂ ਨਿਕਲਿਆ ਸਮਝਾ ਗਏ ਬੇਟਾ ਜੀ ਜੋ ਮੈਂ ਸਮਝਾਏ ਸਮਝ ਜਾਗੇ ਇਨਾ ਸਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਸੌਲ ਕਰਦੇ ਵਕਤ ਹਮੇਸ਼ਾ ਫਾਰਮੂਲਿਆਂ ਨੂੰ ਧਿਆਨ ਚ ਰੱਖਣਾ ਉਹ ਲਗਾ ਲੀਆਂ ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਵੈਲਿਊ ਫਿਲ ਕਰਕੇ ਅਸੀਂ ਆਂਸਰ ਨੂੰ ਕਰ ਲੈਣਾ ਠੀਕ ਹੈ OK ਥੈਂਕ ਯੂ